अरे वाह, संतरा खाने में मजा आ रहा है। तेरी तो मेरा संतरा मत खा, निकल यहाँ से। अरे चलो यार, मैं कार के पीछे बैठ जाता हूँ। वही मेरा संतरा लेने की कोशिश मत करना। चलो यार, मैं यहाँ जंजीर बांध देता हूँ। बांध दिया, अबे संतरा नहीं ले पाएगा। अरे यार, ये तो संतरा लिया ही नहीं जा रहा। हाँ हाँ, मजा आ गया, अब तू संतरा नहीं ले पाएगा। अरे यार, अब मैं क्या करूँ? चलो यार, आइडिया, मैं लंबा चम्मच बना देता हूँ। बना दिया। चलो यार, अब मैं इससे संतरा ले लेता हूँ। अरे वाह, ये संतरा ले लिया। अरे चलो यार, अब मैं दूसरा संतरा भी ले लेता हूँ। अरे वाह, ले लिया। अरे वाह, संतरा खाने में मजा आ रहा है। अरे चलो संतरा लेता हूँ। अरे बाप रे, ये क्या, मेरे संतरे कहाँ गए? अरे इसने तो नहीं खाए होंगे ना? नहीं यार, मैंने तो जंजीर बांधी थी, लगता है मैंने ही खाए होंगे। अरे वाह, पता ही नहीं चला। लाइक